आज हम जानेंगे ब्लैक स्कीमर पक्षी शिकार कैसे करता है। अपनी लंबी नारंगी चोंच और काले ऊपरी हिस्से के लिए विशिष्ट ब्लैक स्कीमर शिकार के लिए एक अनोखी तकनीक का उपयोग करता है। पानी के ऊपर निचले स्तर की उड़ान के दौरान यह अपने निचले जबड़े को सतह के माध्यम से पार करता है और स्पर्श के माध्यम से शिकार को महसूस करता है। एक बार जब उसे मछली का पता चल जाता है तो ये स्किमर पक्षी उसकी चोंच को बंद कर देता है, जिससे पकड़ सुरक्षित हो जाती है। चारा खोजने की यह रणनीति, जिसे स्किमिंग के रूप में जाना जाता है, इसका विशेष चोंच डिजाइन निचला जबड़ा ऊपर की तुलना में लंबा होता है, जो इस कुशल शिकार पद्धति में सहायता करता है। ऐसी रोचक जानकारी के लिए हमें फॉलो करना ना भूलें।